दोस्तों वेलकम बैक टू माय चैनल एंड टुडेज वीडियो फॉर द एटमबर्ग फैन। जो कि यार एटमबर्ग के फैन है उनके अंदर तो एक बेसिकली प्रॉब्लम होता ही है, जो कि यार उनके बेसिकली उनका एक ही इशू है जो कि कट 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 साउंड आता है फैन से। तो ये वीडियो उनके लिए होने वाला है कि इसको कैसे सॉल्व करें। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों अब सबसे मैं बता दूं कि यार इस वीडियो में आपको कुछ दिखाने नहीं वाला हूँ कि इसको खोलिए ऐसा कीजिए या इस साउंड को मैं ऐसा फैन को ओपन कर रहा हूँ, आपको ये वायर इधर जोड़नी है उधर क्वेश्चन जो ऐसा कुछ नहीं बताने वाला हूँ। मैं ऑफिशियल उनका साइट का आपको दिखा रहा हूँ कि कंप्लेंट कैसे रजिस्टर करते हैं। तो आपको जो भी यार जो भी ये वीडियो देख रहे हैं, अगर वो वारंटी के अंदर बैठ रहे हैं, मतलब 1+1 की वारंटी ऑटोमबर्ग देती है। अगर आपके पास वारंटी है तो ये वीडियो देखिए, अगर नहीं है तो फिर सीधा आप अपने पास वाले दुकान में विजिट करिए। तो मेरे मेरे केस में ऐसा सीन हो रहा था कि जो कि अटोमबर्ग फैन है उसमें मेरा कट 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 कर आवाज़ आ रहा था। मैं आपको यहाँ पे टू केसेस मतलब टू स्टेप दिखाने वाला हूँ। आप पहली स्टेप भी फॉलो कर सकते हैं, दूसरी स्टेप भी फॉलो कर सकते हैं। मैंने दूसरी स्टेप फॉलो की थी, तो आप भी वही करना क्योंकि वो ईजी है। और मैं यहाँ पे फोटोज़ आपके साथ कुछ फोटो यहाँ पे शेयर कर रहा हूँ। तो देखिए यहाँ पे जो सर्विस सेंटर, उनका जो सर्विस सेंटर है वो मेरे घर पे आया। उसने जो फैन है उसको रिपेयर किया। और स्टेप क्या है वो भी मैं इस वीडियो के आगे और इस वीडियो में ये भी मेंशन कर देता हूँ, जो कि बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। जब भी यहाँ पे सर्विस सेंटर एजेंट जो आपके घर पे विजिट करता है, तो सबसे पहले यहाँ पे जो आप वो स्पीड कम करने वाला जो आपने रेगुलेटर लगाया होता है फैन के लिए, वो निकाल दीजिए। क्योंकि जब आता है तो बोलता है कि रेगुलेटर आपने लगाया है तो इसका मैं चार्जेस लूँगा, क्योंकि ये टर्म्स एंड कंडीशन में नहीं बैठते एटोमबर्ग के। तो इससे ही आपका जो फैन है वो ख़राब होता है, ऐसा मुझे बोला गया था। लेकिन आप एक काम करना, जो भी जब भी वो आएगा उसके पहले आपने रेगुलेटर निकाल के रखना है, नहीं तो फिर वो बोलेगा आप देखिए ऑटोमबर के टर्म्स एंड कंडीशन में लिखा है कि रेगुलेटर यूज़ करना नॉट अलाउ है। आप सिर्फ इसको रिमोट से यूज़ इसका स्पीड जो है कम ज़्यादा कर सकते हो। अगर रेगुलेटर है तो सिंपली आपसे पैसे की मनी की डिमांड करेगा कि 300-400 रुपये मुझे दे दो। तो अगर वो आता है तो उसके पहले ही आपको रेगुलेटर निकाल के रखना है। तो ये आपकी मेन इंपॉर्टेंट बात है जो कि ध्यान में रख लो। तो मैं आपके साथ एक वारंटी कार्ड भी आपको, और हाँ सिंपली आप पे जो आपके पास जो वारंटी कार्ड आता है फैन के साथ, पीला वाला जो कि स्क्रीन पे आपको दिखाई दे रहा है, वो आपके साथ में रखना है। क्योंकि वो जब आता है तो देखता है कि वारंटी है कि नहीं। तो आपको जो कार्ड है वो साथ में रखना है। जो भी जब भी वो आएगा तो वो बोलेगा कि वारंटी कार्ड दिखा, तो आपको वारंटी कार्ड दिखाना है। दोस्तों यहाँ पे आपको टू स्टेप दिखाने वाला हूँ। फर्स्ट स्टेप यहाँ पे दिखा रहा हूँ अभी। तो आपको ये स्टेप भी आप फॉलो कर सकते हैं, टू स्टेप बता रहा हूँ, लेकिन मैं दूसरी स्टेप में प्रिपेयर करता हूँ क्योंकि फर्स्ट स्टेप में थोड़ा प्रॉब्लम हो सकता है आपको। तो फर्स्ट स्टेप ऐसे है कि आपको यहाँ पे आ जाना है यहाँ पे गूगल पे आने के बाद आपको सर्च करना है ऑटोमबर्ग कंप्लेंट रजिस्टर ऑनलाइन। सर्च करना है, पहली वेबसाइट आ जाएंगी ऑटोमबर्ग वेब सर्विस की, उसमें जाना है। उस पर जाने के बाद आपको सिंपली यहाँ पे दिखाई दे रहा है सर्विस एंड इंस्टॉलेशन एंड रिक्वेस्ट का ऑप्शन। इसमें आपको 3-4 ऑप्शन दिख जाएंगे, इसको आपको सिलेक्ट करना है कस्टमर के अंदर। उसके बाद यहाँ पे सिलेक्ट टाइप एंड रिक्वेस्ट सिलेक्ट करना है, यहाँ पे आपको सर्विस रिक्वेस्ट सिलेक्ट करना है यहाँ पे। उसके बाद आपको यहाँ पे नंबर डाल लेना है, कस्टमर नेम, फोन नंबर, ईमेल एड्रेस वगैरह वगैरह सब कुछ डाल लेना है, आपकी सही डिटेल्स डालनी है। और जिसके नंबर पे जिसके नाम पे आपने फैन ऑर्डर किया था उसका यहाँ पे नाम डालना, क्योंकि आपने फ्लिपकार्ट अमेजोन से ऑर्डर किया होगा तो उसका यहाँ पे नाम डालना जिसके नाम पे आपको फैन ऑर्डर किया है। तो इसको आप जब कंटिन्यू करेंगे तो आपके सामने दो ऑप्शन आएंगे, आपका फैन का मॉडल चूज करना होगा आपको। चूज करने के बाद आपको आपका वो सिलेक्ट करने के बाद आपने किस प्लेटफॉर्म से उसको परचेस किया, फ्लिपकार्ट अमेजोन, वो आ जाएगा। वो आने के बाद आपको सिंपली यहाँ पे आपकी जो साउंड मतलब जो भी साउंड आ रहा है आपके फैन से या जो भी प्रॉब्लम वहाँ पे मेंशन करना है। तो उसके नीचे लास्ट ऑप्शन होगा डिस्क्रिप्शन का, तो उसमें आपको ब्रीफ में लिखना है कि आपका मेन प्रॉब्लम क्या है। तो लिखने के बाद यहाँ पे सबमिट रिक्वेस्ट सबमिट कर देनी है। तो आपका जो टिकट नंबर है वो जनरेट हो जाएगा। और टिकट नंबर जनरेट होने के बाद 4-5 दिन बाद आपको कॉन्टैक्ट आ जाएगा आपके सर्विस एजेंट का। और यहाँ पे आप देख सकते हो कि यहाँ पे आप जो आपके पास टिकट नंबर जो जनरेट होगा तो उसको यहाँ पे आप यहाँ पे ट्रैक उसको कंप्लेंट कर सकते हो, आपकी जो कंप्लेंट है उसको आप ट्रैक कर सकते हो इसी तरीके से। तो हो गया यार फर्स्ट स्टेप। अभी दूसरी स्टेप में आपको बताना चाहता हूँ, ये जो नंबर है कस्टमर का, जो ऑटोमबर्ग कस्टमर केयर है उनका ऑफिशियल नंबर है, जिसको आप पे कांटेक्ट कर सकते हो, इस पे कॉल कर सकते हो। तो ये जो स्टेप है सबसे ज्यादा इजी स्टेप है, तो इसको इस नंबर पे आप कॉल कीजिए जो कि आपको स्क्रीन पे दिखाई दे रहा है। तो इस पे आप कॉल कीजिए और कॉल करने के बाद आपको सिंपली यहाँ पे कस्टमर केयर से कनेक्ट करना है। उनको बोलना है कि मेरे फैन के अंदर ऐसा ऐसा इशू हो रहा है या ऐसा ऐसा कट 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 साउंड आ रहा है, तो इसका आप कंप्लेंट रजिस्टर कीजिए। तो आपको मोबाइल नंबर बोलेंगे कि मोबाइल नंबर बताइए, कौन सा मोबाइल नंबर से आपको कंप्लेंट करनी है। तो आपको उनको मोबाइल नंबर बताना है। और मोबाइल नंबर बताने के बाद आपको वो पूछेंगे कि क्या प्रॉब्लम हो रहा है, तो आपको आप एक प्रॉब्लम मेंशन कर देना है कि क्या क्या प्रॉब्लम हो रहा है। और वो सिंपली उनके साइड से कंप्लेंट रजिस्टर कर देंगे आपकी। आपको पूछेंगे कि आपका एड्रेस बताइए, डिस्ट्रिक्ट बताइए, सिटी बताइए, कौन सा पिन कोड बताइए, और कंप्लेंट रजिस्टर कर देंगे। उसके
एक इम्पोर्टेंट बात बता रहा हूँ, उसके आने के मतलब कंप्लेंट रजिस्टर होने के बाद आपको उनका जो सर्विस नंबर है या टोकन नंबर है वो आपके मोबाइल नंबर पे आ जाएगा। लेकिन उसके बाद आपको 3-4 दिन बाद कस्टमर एजेंट का या सर्विस एजेंट का आपको कॉल आएगा, तब वो पूछेगा कि आप मुझे पहली बार फैन का जो जो भी प्रॉब्लम है, कट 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 साउंड आ रहा है, कुछ भी अदर प्रॉब्लम है, तो उसका वीडियो खींच के मुझे व्हाट्सएप पे सेंड कीजिए, और कौन सा मॉडल है या कौन सा फैन आपने परचेस किया तो उसका फोटोज फोटोज मुझे व्हाट्सएप पे सेंड कीजिए। तो जब भी ऐसा बोलेंगे तो उनको आप वीडियो खींच के या फोटोज निकाल के उनको आप व्हाट्सएप सेंड कर दीजिए। क्योंकि मेरे केस में ऐसा हो रहा था कि मेरा फैन जो है उससे कट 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 साउंड आ रहा था, तो उन्होंने मुझे बोला कि जो भी साउंड आ रहा है उसका मुझे फोटो या फोटोज खींचिए और उसका वीडियो खींचिए और मुझे व्हाट्सएप पे सेंड कीजिए। क्योंकि क्या होता है, मेरे फैन में ऐसा प्रॉब्लम आया था कि नीचे की जो प्लेट होती है सेंसर के नीचे फैन में, वो प्लेट एकदम ढीली बैठी हुई थी और वो अच्छी नहीं बैठी हुई थी, इस वजह से कट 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 साउंड आ रहा है। जब वो बेरिंग घूमती है तो उस वजह से प्रॉब्लम आ रहा था। तो उन्होंने मुझे जब फोटोज मांगे, वीडियोस मांगे, तो मैंने दिए, तो उनको पहले समझ गया कि कौन सा मॉडल है और इसमें क्या क्या साउंड आ रहा है और कैसा कैसा इसका इश्यू है। तो उन्होंने जब वो मेरे घर पे सर्विस रिपेयर करने आए तो उन्होंने साथ में वो प्लेट लेके आ गए फैन के नीचे की, तो उन्होंने वो सिंपली रिप्लेस कर दिया उसको, और मेरा फैन अभी सही से चल रहा है। तो यही स्टेप है, ये स्टेप को आप फॉलो कीजिए। थैंक यू।